हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आपका के रेस्टोरेंट में। काफ़ी टाइम बाद वीडियो डाल रहा हूँ गाइस। कुछ प्रॉब्लम हो गई थी, इस वजह से वीडियो नहीं डाल पाया। देखिए थोड़ा सा रेस्टोरेंट का लुक हमारे ये ऑथेंटिक चीज़ें बनाते हैं पहाड़ी स्टाइल में। इधर हमारा चिकन हो रहा है गाइस रेडी, और एक तरफ लग रहा है गाइस देखिए आटा, आटा लग रहा है। अभी सुबह मॉर्निंग का टाइम है गाइस, नाइटल तैयार कर रहे हैं हम लोग। ये देखिए थोड़ा सा रेस्टोरेंट का व्यू। हमारा मेन पर्पस है पहाड़ी स्टाइल में खाना खिलाना और घर से दूर घर के जैसा खाना खिलाना। बिल्कुल आपको ऑथेंटिक मिलेगा, घर से दूर घर के जैसा। ये देखिए बढ़िया सा व्यू है। और ये देखिए गाइस चिकन हो चुका है हमारा रेडी। ये देखिए चिकन रेडी हो चुका है गाइस। ये देखिए आप ग्रेवी चेक कर सकते हैं कितनी बढ़िया है। और ये देखिए साथ में मटन भी हो चुका है गाइस रेडी। ये मटन भी रेडी हो चुका है बढ़िया से, बिल्कुल ऑथेंटिक घर से दूर घर के जैसा खाना। और राइस भी हो चुका है गाइस रेडी। तो हम सर्व करेंगे गाइस। ये देखिए लग रहा है मटन करी, और साथ में जा रहा है इसके राइस। देखिए मटन करी और राइस। और इधर हो चुके हैं हमारे मोमोज भी रेडी हो चुके हैं। चिकन मोमोज स्टीम हो चुके हैं गाइस। थोड़ा सपोर्ट बनाए रखना गाइस। मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय गाइस।